कैसा लगे सर? नहीं, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा, बढ़िया है। कैसा लगे सर? नहीं, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा, बढ़िया है। मैं बोलता था टीवी का यहाँ से कनेक्शन का यहाँ पे दिए ना। हाँ, इधर से 15.5 और इधर से 15। ये हम मार्क की है क्या? अच्छा अच्छा अच्छा, बेटा भी है। हाँ, क्यों? दिल्ली था ना सर, दिल्ली चेक अच्छा अच्छा, तो फिर से एक बार कर देते हैं वहाँ। उसका दिक्कत नहीं सर है, आज बस रहेगा ना, मेरे को भी कॉल करेंगे कभी। हाँ चल ठीक है, ये 15.5 है, ये 15 नहीं कर वीजा भी सॉल्व करके उसके बाद जितना बड़ा लगेगा। अब टीवी आया तभी ठीक है।